कड़कती धूप में ये गाय और गाय का बच्चा दिन भर खेत में हल से जुताई करते हैं और फिर टमाटर की खेती करते हैं। और अब टमाटर की फसल को पानी देते हैं और समय बीतता है और टमाटर बड़े हो जाते हैं। लेकिन एक दिन एक लुटेरा बंदर टमाटर के खेत में घुस आता है और टमाटर खाने लगता है, फिर टमाटर की फसल नष्ट करने लगता है। ये देखकर गाय को गुस्सा आ जाती है और गाय बंदर से लड़ने लगती है। तभी बंदर गाय को तलवार से मार देता है। तभी गाय का बच्चा ये सब देखकर रोने लगता है और पुलिस को फोन लगाता है। कुछ देर में पुलिस आती है। गाय का बच्चा रोते हुए सारी बात बताता है। पुलिस गाय के बच्चे की बात मान लेती है और बंदर को गिरफ्तार करके ले जाती है। ये क्या दोस्तों, इस गाय के बच्चे के लिए 1 लाइक भी न किया।